हाँ पक्का। ले आओ ना। थोड़ा दूर यहाँ उधर आइए पीछे पीछे अच्छा चलो चलो कठुआ पुलिस ने एक बहुत अच्छा काम किया है। एनडीपीएस और नारकोटिक्स की जो हमारी ड्राइव चल रही है पिछले 6-8 महीने से, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज ये गोविंदसर रेलवे रोड पे हमने 4 नारकोटिक पेडलर्स को पकड़ा हुआ है और ये इंटरस्टेट गैंग है जिसमें 3 लोग दिल्ली के हैं और एक आदमी जम्मू से है। और इनके पोजीशन से और इस रेंज रोवर गाड़ी से 950 बॉटल्स ऑफ कोरेक्स कफ सिरप जिसमें कोडीन फास्फोट होता है और दैट कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट, और उसमें हमने एक एफआईआर लगाई है और एफआईआर के बाद हम उसमें इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। जो लोग पकड़े गए हैं मैं उनका नाम बता दूं कि एक सन्नी है, सन ऑफ वीरबान, आर सुभाष नगर न्यू दिल्ली। दूसरे ऋतिक सोनी है, सन ऑफ नवनीत सोनी, आर उत्तम नगर विकासपुरी एक्सटेंशन दिल्ली। एक प्रदीप सप्रा है, सन ऑफ लेट राजकुमार सप्रा, आर वेस्ट जोन 308 तिहार विलेज वेस्ट दिल्ली के। और इसमें जो यहाँ के हमारे लोकल पेडलर हैं उनका नाम है विक्रम शर्मा, सन ऑफ जसबीर सिंह, आर लक्ष्मी नारायण मंदिर गांधीनगर जम्मू। इन 4 लोगों को गिरफ्तार किया गया है और एक गाड़ी रेंज रोवर जो बाहर लगी हुई है आप सब लोगों ने देखी, जो विदाउट नंबर प्लेट है, उसको सीज किया गया है। सर जो इसके साथ अभी प्राइमरी फेसे जो चीजें रिकवर हुई हैं, सीज हुई हैं, उसमें हम लोगों ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की है। बहुत सारी चीजें आपके साथ इस स्टेज पे इन्वेस्टिगेशन की शेयर करना एप्रोप्रिएट नहीं होगा। जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ेगी बाकी सारी चीजें आपके साथ शेयर की जाएंगी। अभी हम ये कह सकते हैं कि ये दिल्ली में भागीरथी मार्केट है चांदनी चौक में, वहां से आ रही थी और जो ड्रग पेडलर्स हैं वो जम्मू, सांबा, कठुआ में इस चीज की तस्करी करते हैं। तो अभी ये पर्टिकुलर कंसाइनमेंट जो है कहाँ पर डिलीवर करने की सर? वो तो दैट्स अ मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन, वो चीजें इस वक्त बता नहीं सकते हैं कि कहाँ पे जा रही थी, क्या थी, वो आगे की तफ्तीश में पता लगेगी। तो क्या पहले भी इस तरह के जो मामलों में ये अभी तक तो जो प्राइमरी फेसे अभी हमारे पास जो प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन हुई है उसमें तो नेचुरली इनका कोई ना कोई लिंकेज जो है बैकवर्ड फॉरवर्ड होगा कि पीछे से कौन लोग दे रहे हैं, आगे कहाँ कहाँ जा रही है। तो वो क्योंकि क्वांटिटी जो है ऑलमोस्ट 1000 में है
तो इसका नेचुरली जो डायमेंशन होगा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वो हम इन्वेस्टिगेट करेंगे। क्या देखते हैं फायदेमंद तो नहीं है मुझे, जब भी मैं आपको बताता हूं कि इस तरह की जो रिकवरीज हैं वो हमारे समाज के लिए, हमारी सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा साइन नहीं है एंड वी शुड नॉट सेलिब्रेट सच थिंग्स। ये हमारे समाज के लिए बुरी चीज है। कठुआ पुलिस हम लोगों ने, जैसे आपको मालूम है कि हमने काफी सारी चीजों पे फोकस डाला हुआ है और जिसमें हमारा नंबर 1 प्रायोरिटी जो है एंटी नारकोटिक्स और ड्रग्स पे है। की तरफ से यही रहेगा कि जब भी इस तरह की कोई इंफॉर्मेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट हमको मिलेगी उस पे 100% कार्रवाई होगी और जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे दे विल बी ब्रॉट टू द बुक।